ये बाहुबली मॉडल, इसकी डायमेंशन 30 इंच, 30 इंच, 20 इंच और हाइट 60 इंच, और ट्रॉली की हाइट 5 इंच, यानी टोटल 65 इंच की हाइट है। इसमें 18 इंची एग्जॉस्ट है, एलुमिनियम का एग्जॉस्ट का ब्लेड, और 1.5 इंची कॉपर की मोटर, 40 वाट का पंप और 2 इंची हनीकॉम। वीजीएस कंपनी का है, एंटी बैक्टीरियल है हनीकॉम भी। बढ़िया हैवी कूलर है।